2023 की जब सुबह उठ कर देखा 9 बज चुकी थी। 30 अक्टूबर को 9:30 बजे हमारे पास कॉल आता है और हमें बोला जाता है गांव से 5 किलोमीटर दूर रोटर चलाना है। इसलिए हम अपने काम में लग जाते हैं। हमारे काम को देखते हुए थोड़ी देर में हमारे लिए चाय लाई जाती है। 2 घंटे ट्रैक्टर चलाने के बाद हमारे ट्रैक्टर का डीजल खत्म हो जाता है। इसलिए खेत में अकेला ट्रैक्टर को छोड़कर चले जाते हैं डीजल लेने। डीजल से अपनी टंकी फुल करवाते हैं और लेके चले जाते हैं अपने बहादुर घोड़े के पास। फिर अपनी स्टाइल में बहादुर घोड़े को खाना देते हैं और अपना काम स्टार्ट कर देते हैं। अपना मिशन कंप्लीट करने में हमें रात हो जाती है। इसलिए मुस्कुराते हुए अपने घर की ओर प्रस्थान कर देते हैं। घर पे आके नहा धो के चटनी के साथ हमने खाई रोटी। फिर बैठ जाते हैं गीता पढ़ने। गीता में हमने पढ़ा कोई भी इंसान जन्म से नहीं बल्कि अपने कर्मों से महान बनता है। यह रही आज की सेल्फी। बोलिए जय श्री सीताराम।